तो आइए मिलाते हैं सबसे। ये है हमारा वो बंदा जो डेजर्ट से आपका मुंह में मार के चला जाएगा, गोली का साउंड भी नहीं सुनाई देगा। और ये है मेरा वो रासर बंदा जो आपको स्क्वाड को कब खत्म कर देगा आपको पता भी नहीं चलेगा, और दिन में आप 2 बार सोचते रह जाएंगे बंदा कैसे मार के गया। और ये है मेरा वो बंदा जो कस्टम में हेड मारता है। और ये हूँ मैं जो हमेशा वीडियो बनाने के चक्कर में सबसे पहले जाके मर जाता हूँ।